दुनिया के सबसे अमीर पेट जिनकी नेटवर्थ जानकर आप हैरान हो जाएंगे। नंबर 3, ग्रम्पी कैट। यह कैट इंस्टाग्राम की स्टार है। इसके इंस्टाग्राम पे 2 मिलियन से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। इसकी नेटवर्थ $100 मिलियन है, लेकिन इस कैट की मृत्यु हो चुकी है। नंबर 2 पे है चाउ पेटे। एक चैनल डिजाइनर की मृत्यु के बाद यह कैट $200 मिलियन की मालकिन बन गई, जो इसे दुनिया का दूसरा सबसे अमीर पेट बनाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 1, गंथर फूर। जर्मन शेफर्ड ब्रीड का यह कुत्ता, जिसकी नेटवर्थ $375 मिलियन है और ये दुनिया का सबसे अमीर पेट है। इसका नेटवर्थ सलमान खान के नेटवर्थ से भी ज्यादा है।